अरे ये सोने का एरोप्लेन किसका है? अबे किसी का भी हो, हमें क्या करना है? फटाक से इसे उड़ाकर लेकर भाग जाते हैं और बेचकर करोड़पति बन जाएंगे। ठीक है, फिर चलो जल्दी से। अरे ये दरवाजा कैसे बंद हो गया? अरे तुम लोग अंदर कैसे घुस गए? मुझे तुम अपना टिकट दिखाओ, नहीं तो मरोगे। अबे वेनम, हम लोग टिकट कहाँ से लेकर आए? अरे हम लोग इस दरवाजे को तोड़ देते हैं और भाग जाते हैं। अबे इस दरवाजे को तो कुछ हुआ ही नहीं। तेरे जैसे कमजोरों से कुछ नहीं होगा मकड़ी, हट जा, मैं दरवाजा तोड़ता हूँ। तुम लोग अंदर का सामान तोड़ना बंद करो, नहीं तो मरोगे। अगर तुम्हारे पास टिकट नहीं है तो तुम लोग मुझे मेरे मालिक के पास छोड़ दो, फिर जिंदा छोड़ दूंगा तुम्हें। अरे मुझे तो एरोप्लेन चलाना ही नहीं आता। तब तो तुझे टपकना होगा। अच्छा हुआ मुझे एरोप्लेन चलाना आता है। अरे एरोप्लेन पर बिजली कैसे गिर गई? अरे तूने तो एरोप्लेन को क्रैश कर दिया, तुझे भी मार देता हूँ। अबे मकड़ी कुछ कर नहीं तो तुझे भी मार दूंगा। अरे अब मैं क्या करूं? आप लोग प्लीज लाइक और ये इमोजी कमेंट करके मेरी मदद करो। अरे वाह, मुझे मेरा एरोप्लेन मिल गया। स्पाइडी तू क्या कर